एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। आज मैं आपके साथ काढ़ा बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और यू कैन से इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। ये हमें खांसी, ज़ुकाम और गले की खराश को ठीक करने में तो हेल्प करेगा ही, साथ ही हमारी इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करेगा। एंड ट्रस्ट मी गाइस, ये पीने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए जल्दी से अब हम इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। 10 से 12 काली मिर्च, 3 छोटी इलायची, 3 से 4 लौंग, 1 टुकड़ा दालचीनी, 1 बड़ी इलायची, 1 इंच अदरक, आधा नींबू, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गुड़। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसमें 1.5 गिलास पानी ऐड कर देंगे। ये हम 2 से 3 लोगों के लिए बना रहे हैं। एक बड़ी इलायची डाल देंगे, 1 टुकड़ा दालचीनी का डाल देंगे, 3 से 4 लौंग डाल देंगे, कुटा हुआ अदरक डाल देंगे, 3 से 4 छोटी इलायची डाल देंगे और कुटा हुआ काले मिर्च डाल देंगे। इसमें आप तुलसी के पत्ते ज़रूर डालिएगा, मेरे पास अभी नहीं है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, गुड़ डाल देंगे। अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे 7 से 8 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने देंगे। काढ़ा हमारा पक चुका है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब हमारा काढ़ा सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब हम एक गिलास लेंगे और छलनी की मदद से इसे छान लेंगे और बाद में जो इसमें मसाला बच जाए उससे हम मसाला चाय भी बना सकते हैं। वो भी पीने में बहुत टेस्टी लगती है। इसमें एक छोटा सा नींबू निचोड़ लेंगे, इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हमारा काढ़ा बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।